તમારું સબનું સ્વાગત છે. આજે અને વિડીયોમાં આપણે દેખાંગા કે રાજસ્થાનમાં આપણા વાગડ ક્ષેત્રમાં એકમાત્ર જો સરકારી કોલેજ છે વિશ્વવિદ્યાલય અભિયાંત્રિકી મહાવિદ્યાલય, જે આપણે ગોવિંદ ગુરુ ટ્રાઇબલ યુનિવર્સિટીનું એક ડિપાર્ટમેન્ટ કોલેજ છે, જેથી કે એન્જિનિયરિંગ કરવાનો સૌથી અચ્છો મોકો હે આપણે વાગડવાસીએ બદલે. તો આને વિડીયોમાં આપણે દેખાંગા કે એડમિશન લેવા બદલે એક રાજસ્થાન મેં જે ટેકનિકલ ડિપાર્ટમેન્ટ હે એનું જે એક પ્રોસેસ છે ઓનલાઈન પ્રોસેસ, એક એન પ્રોસેસ મેં આપણે હતી આપણે આપને રજીસ્ટર કરી શકા ને એડમિશન લઈ શકા. તો આજે આપણે હેતુ પ્રોસેસ દેખાંગા. તમે ઈ મિત્ર માટે જોઈન કરાવી શકો આમાં એન્જિનિયરિંગ કોલેજ જે બાંસવાડામાં ડુંગરપુર રોડ માટે મયુરમિલને પછાડી બનેલી હે, યુનિવર્સિટી કોલેજ ઓફ એન્જિનિયરિંગ યા વિશ્વવિદ્યાલય અભિયાંત્રિકી મહાવિદ્યાલય બાંસવાડા નામ થકી હૈ. તમે કે નહીં પૂછો કે આરામ થકી મળી જાય. દેખો સબથી પહેલે જ્યારે તમે રજીસ્ટ્રેશન કરવા જોગા, ચાહે આમાં કોલેજમાં આવો ચાહે ઈ મિત્ર માટે જો યા તમે ખુદ કરો, તમને કઈ ડોક્યુમેન્ટ જે તમે ખુદ કર હોવો જોઈએ, હાર્ડ કોપી અને હાથે હાથે એની સોફ્ટ કોપી બી હોવી જોઈએ. સોફ્ટ કોપી બનાવવા બદલે તમે ચાહો તો એને તમે મોબાઈલમાં બનાવી શકો યા તમે કેને બી ફોટોકોપીની દુકાન માટે જઈને સ્કેનર થકી સ્કેન કરી શકો. હું ડોક્યુમેન્ટ જોયેગા, એક તમારી દસમી ને બારમીની માર્કશીટ, જે દસમીની બારમી માર્કશીટ તમે જોયેગા એ દસમી બારમી માર્કશીટની જે સાઈઝ હોગા એ 200 KB થકી વધારે નહીં હોવી જોઈએ. ઈ કેનમાં હોવી જોઈએ, PDF ફોર્મેટમાં તમારે હોવી જોઈએ. એને બાદ ડોમેસાઇલ સર્ટિફિકેટ, જેને આપણે કહો મૂળ નિવાસ સર્ટિફિકેટ, ઈ હોવી જોઈએ. એની બી સાઈઝ આપણે 200 KB થી વધારે નહીં હોવી જોઈએ. કેટેગરી સર્ટિફિકેટ, જે તમારે કંઈ જાતીય પ્રમાણપત્ર, તમે ઓબીસી હો, ST, SC, જનરલ કઈ બી જાતિને તમે હો, એ બી હોવી જોઈએ. ઈ બી તમારે PDF હોવી જોઈએ, 200 KB થી વધારે નહીં હોવી જોઈએ. ઇન્કમ સર્ટિફિકેટ, જેને આપણે આઈ સર્ટિફિકેટ કહો, જેની બી આઈ 8 લાખ થકી કમ હે એને સબને ઇન્કમ સર્ટિફિકેટ બનાવવું બહુ જરૂરી હે. તો ભરવા પહેલે ઇન્કમ સર્ટિફિકેટ સબને બનાવી દેવું હે. એની બી સાઈઝ 200 KB હોવી જોઈએ ને PDF આપણે હોવું જોઈએ. ફોટો તમા ખુદનું, જેને બી એડમિશન લેવું એનો ફોટો એ હોવું જોઈએ 100 KB મેં, ને જે ફોટો હોગા એ JPG મેં હોવું જોઈએ. દેખો આ સબ ડોક્યુમેન્ટ તમારે PDF મેં જોઈંગા, PDF ના હે તો ડોક્યુમેન્ટ તમારે JPG, ઠીક હે. ને એક તમારે સિગ્નેચર જેમ સર એડમિશન લેવું હોય, જેને વિદ્યાર્થીને એડમિશન લેવું હોય એનું સિગ્નેચર હોવું જોઈએ. એ બી તમારે 50 KB, ફોટો 100 KB ને સિગ્નેચર 50 KB, ઠીક હે. ચલો આગળ વધા, હવે હતી પ્રોસેસ હે. તો સબથી પહેલે એન્જિનિયરિંગમાં એડમિશન લેવા બદલે પહેલે તો બચ્ચા કેને ફિઝિક્સ કેમેસ્ટ્રી મેથ્સ એ ત્રણે સબ્જેક્ટ હોવું જોઈએ. હાલાકી બાકી સબ્જેક્ટ વાળા બી લઈ શકીએ, પણ અમાર કોલેજમાં જે બ્રાન્ચેસ છે એમને ફિઝિક્સ કેમેસ્ટ્રી મેથ્સ એ હોવું જરૂરી હે. હવે હજી બી એમને કંઈ કરેક્શન હોત હું બતા દઉં તમને. સબથી પહેલે તમને ઇન્ટરનેટ માટે જાય, ચાહે તમે ઘરે કરો, ઈ મિત્ર માટે કરો યા અમર અમા કને આવીને કરાવો, યહાં કર લખેલું હોય CEGREAP2022.com. ઈ તમે ટાઈપ કરવું હોય CEGREAP2022.com. એ જેમ ટાઈપ કરોગા અભી એક વેબસાઇટ ખુલી જાયગા, જેમ ખો આગળનો ઓપ્શન આપ તમને દેખેગા. એમને ઉપર લખેલું હોય રાજસ્થાન એન્જિનિયરિંગ એડમિશન પ્રોસેસ, જેને શોર્ટમાં કહો REAP RE 2022. એમાં તે લખેલું હોય એન બુટે બસ એ ડેટ બી લખેલી. દેખો 14 તારીખ થી સ્ટાર્ટ થયું હે બીટેક, બદલે આપણે બીટેક ની વાત કરવા. લાસ્ટ ડેટ ફોર પેમેન્ટ 28 તારીખ તક કરી શકાય આપણે અગસ્ત મેં, તો લાસ્ટ ડેટ ફોર સબમિશન 29/8 તક, મતલબ 28 તારીખ તક તમે રજીસ્ટ્રેશન કરી શકો. આજે થઈ ગઈ હે, જે બી તારીખ આજે થઈ ગઈ હે, તો 28 તારીખ તક તમે રજીસ્ટ્રેશન આપ કરી શકો 28 અગસ્ત તક. તેને પહેલે સબને રજીસ્ટ્રેશન કરી લેવું હે ને ફોર્મ ફિલ કરી દેવું હે. એન બુટે દેખો હમણાં ઓપ્શન આવીને ઘણા કા, એમાં એક ઓપ્શન હે કેન્ડિડેટ પેનલ, આ દેખેલો કેન્ડિડેટ પેનલ, કેન્ડિડેટ પેનલમાં જઈને તમે રજીસ્ટ્રેશન કરવું હે. અહીં લખ્યું હે કેન્ડિડેટ પેનલમાં એક ઓપ્શન હે કેન્ડિડેટ રજીસ્ટ્રેશન ફોર રી, આમાં તમને ક્લિક કરવું હે. જેમ ક્લિક કરોગા અભી એક સાઇટ ખુલી જાગા જેમાં ઇન્ફોર્મેશન બુકલેટ
मतलब हूँ है, हती है, इस सब आन में आली वैल्यू है एंड बुटे आखिरी थोड़े इंफॉर्मेशन आली वैल्यू तो मन हूँ ध्यान रखू हती बातें आन में लकी मिली है। बस इस सप्त के पहले ऑप्शन इज स्टेप वन रजिस्ट्रेशन फॉर रीप 2022 आन माते क्लिक करूँ है। जेम भी तमान माते क्लिक करोगा आ ऑप्शन पूछेगा अंडरटेकिंग, एक अंडरटेकिंग लेगा कि वे जे चीजें भरूंगा मुँह सही भरूंगा सब सही ही एंड आखिरी तमन टिक करूँ पड़ेगा हम टिक करोगा आखिरी टिक करूँ पड़ेगा टिक करो बाद बस है प्रोसीड लगे लो। जैसे प्रोसीड बातें क्लिक करोगा अभी एक साइट खुल जाएगा सब तक हो लगे लो स्टेप वन। सब तक पहले हो लगे लो स्टेप वन। स्टेप वन में हो है तुम्हारो नाम, फादर नेम, मदर नेम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, बस तो मोबाइल नंबर नाको है। जे मोबाइल नंबर नाकोगा, मोबाइल नंबर नाकवा बाद यू पूछेगा ओटीपी पूछेगा। जे नंबर नाकोगा ये नंबर तुम्हारा हो जुए ओटीपी आवेगा ये ओटीपी तुम्हें नाको पड़ेगा। बस ईमेल एड्रेस नाको पड़ेगा, ईमेल एड्रेस जब तुम नाकोगा इन माते भी ओटीपी आएगा ये भी तुम नाको पड़ेगा। बस एक पासवर्ड बनाओ पड़ेगा तुमने एक नॉर्मल पासवर्ड, तुम नाम एक हद नंबर एक हद स्पेशल करेक्टर जब भी तुम से लगे एक पासवर्ड बनाबो है। बस है कन्फर्म पासवर्ड, फिर एक बार पासवर्ड नाको है बस आप लेकर माते क्लिक करूँ सेव पासवर्ड ठीक है। नाउ जैसे मुँह तुम बता दो तो जैसे मोबाइल नंबर नाको तो आप ओटीपी आएगा एम नेम जब तुम मेल नाकोगा तो एक ओटीपी आएगा। जैसे ओटीपी आई हुए ये पूछेगा वैलिडेट ओटीपी तो मेल मेल नहीं हुए तो मेल बार ओटीपी, मोबाइल बार हुए तो मोबाइल बेन ओटीपी पूछेगा अलग अलग आई ओटीपी ना को ने वैलिडेट करो तारे सा अगाड़ी बढ़ेगा। जैसे तो मैं कर दोगा इन्फॉर्मेशन भर दोगा आम लगे लो अभी जगह तुम्हारो नाम हुए फादर नेम हुए डेट ऑफ बर्थ हुए तुम्हारी मेल आई डी हुए मोबाइल नंबर हुए हेती चीज आए लगे जागा है ना। आ रीप 2000 प्रोसेस टेम्प्ररी फॉर्म नंबर आ तो मन याद रखू है अनु स्क्रीनशॉट भी ले सको तुम आ यूनिक ट्रांजेक्शन नंबर जो भी सब लगे लो आएगा पसे तुम पेमेंट माते क्लिक करोगे ठीक है। अन इसे ऑप्शन आ लियो पेमेंट, पेमेंट माते क्लिक करोगा जब पेमेंट माते क्लिक करोगा पूछेगा पेमेंट हती करू है आ स्कैन करूँ है यूपीआई करूँ है या बस ऑनलाइन बैंकिंग करूँ। खूब अखंड ऑप्शन है जिसमें हमने चूज करी मिली हमें जो बता दी हमें यूपीआई है। यूपीआई मतलब जैसे आप फोन पे हो गए गूगल पे थी गयू घना जितने पेमेंट ऑप्शन है सब तरह की तुम कर सको अन चाहो तुम स्कैन भी कर सको कर जैसे तुम करोगा पेमेंट आई मैक पेमेंट करोगा तुम्हारे एक रसीद जनरेट था आ रसीद इंपॉर्टेंट है तुम हम बारे में रखी है रसीद में हूँ लगे लो आएगा तुम्हारे डेबिट कार्ड अकाउंट आते तुम्हारा मतलब नहीं है रेफरेंस नंबर लगे लो आएगा सक्सेसफुली कंप्लीटेड लगे लो आएगा डेट लगे लो आएगा ये सब तुमने ध्यान रखू है। एंड बुटे देखो पेमेंट ने रिसीव तुम्हारे आई गई है ट्रांजेक्शन नंबर तुम्हारे लगे लो आई गयू है तमा कैंडिडेट नो नाम हुए ई लगे लो आवी क्यों है आ कैंडिडेट फॉर्म नंबर आ इंपॉर्टेंट है आ तमन ध्यान रखू है कि फॉर्म नंबर हूं है तमारो क्योंकि एंड किस तमारो लॉगिन थागा ठीक है। आ फॉर्म नंबर तुम जब रजिस्ट्रेशन करोगे हम फॉर्म नंबर लगे लो आवी जागा ट्रांजेक्शन डेट कार्य करी होती करी होती डिटेल आई के तमन घर पड़ जाएगा। नेक्स्ट करो, नेक्स्ट करो बाद जैसे तमन आ आ तुम्हारा फॉर्म नंबर तमा कर है पासवर्ड तुम बनायो तू स्टेप वन में एंटी की तमन लॉगिन करो पड़ेगा। जब लॉगिन करोगा लॉगिन कर दो देखो फॉर्म नंबर लगे लो तो 42584 42584 जैसे तुम लॉगिन करोगा तब डिटेल खुलेगा आप उसे तुम अपडेट करोगे अपडेट हो करोगे देखो यहाँ करी आप उसी रू है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर स्टार्टिंग में तुम बता दे तू कुछ डॉक्यूमेंट तुम्हारे सॉफ्ट कॉपी में जो तो सबसे पहले तुम्हारे फोटोग्राफ अपलोड करोगे जेनी साइज में तुमने बता दी थी 100 KB के वादा नहीं हुई जो है सिग्नेचर की साइज तुम्हारे 50 KB की ज्यादा नहीं हुई जो है वे अपलोड करें सेव करूँ जैसे कि एक स्टूडेंट ने हमें सेव करूँ तो इन्हों फोटो इन नाम भी आ जाएगा आखिरी नाम हम इतनी डिटेल आ जाएगा। फिर आपने नेक्स्ट करूँ नेक्स्ट करवा बाद देखो आखिरी आप उसी रू है अप्लाइड फॉर जेई अगर तुम्हें जेई एग्जाम वाली हो तो यस करूँ नहीं वाली हो तो नो करो। डोमिसाइल एंड कैटेगरी तमाम मूल निवास हुए कैटेगरी हुए तो डोमिसाइल राजस्थान में हो तो राजस्थान कैटेगरी हुए जनरल एसटी एससी ओबीसी सब एंट्री सब कैटेगरी डिस्ट्रिक्ट एंड नॉर्मल इन्फॉर्मेशन ही तुम भरी सको ई मित्र वाला ने भी खबर होगा ई भी भरी सके आराम देगी। बस है कैंडिडेट अदर इन्फॉर्मेशन अदर में हूँ पूछे हुए नेशनलिटी हुए इंडियन है रिलीजियस हुए हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी तुम्हारा हो एरिया ऑफ रेजिडेंस तुम्हें ग्रामीण क्षेत्र में हो तो रूरल लखो शहरी क्षेत्र में तो अर्बन लखो जो भी तुम्हारे शहरी एरिया है फैमिली इनकम अगर तुम्हारा 8 लाख थे कि तनखा फैमिली इनकम कम है आय कम है तो कम सेलेक्ट करूँ वधार हो तो वधार करूँ जो भी तुम्हारा हो पर 8 लाख तक अगर तुम्हारा कम है तो आय प्रमाण पत्र सबने जुएगा है जुएगा ठीक है। आय प्रमाण पत्र बड़ा बहुत जरूरी है अगर तुम्हारा 8 लाख तक आय जो है कम है।
बस है एड्रेस जे तुम्हारो एड्रेस भी भरो पोस्टल एड्रेस स्टेट डिस्ट्रिक्ट आ डिटेल भरो बाद पसे आ पूछेगा तुम्हारे 10वीं डिटेल हुए 12वीं डिटेल हुए ये सब भर हुए एंड बुटे आ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीजें जे सबने ध्यान रखू देखो यहाँ करी आई ग्रुप लकी मिले ग्रुप वन ग्रुप टू ग्रुप थ्री ग्रुप फोर ग्रुप फाइव ग्रुप सिक्स ठीक है हमार जे इंजीनियरिंग कॉलेज है तमा वागड़ नी एकमात्र सरकारी कॉलेज यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग बांसवाड़ा विश्वविद्यालय अभियांत्रिकी महाविद्यालय बांसवाड़ा में चार ब्रांचेज है इलेक्ट्रिकल है मैकेनिकल है सिविल है कंप्यूटर है एंड चार ब्रांच बल्ले ग्रुप वन में जो सूर्य सब एलिजिबल है ग्रुप वन में हूँ वो जो है अगर तुम्हारे 12वीं में फिजिक्स है केमिस्ट्री है मैथ्स है तो तुम चार ब्रांच में एडमिशन ले सको ठीक है ने हमारा बांसवाड़ा में सबसे की मोटी बात यह है कि माननीय कुलपति महोदय आई वी त्रिवेदी सर जो है जे पहले फीस 80,000 होती थी जे आपने ग्रामीण इलाका नो जो स्टूडेंट है फीस नहीं भरी सकते तो एन बल्ले फीस कम करी एने विचार करियो ने फीस जस्ट अर्धी कर दी थी हमें आपने जो फीस है लगभग थे कि 30,000 रुपया एक साल ने 30,000 रुपया 6 महीने ने 15,000 रुपया तो खूब खूब एन धन्यवाद कि हमें ज्यादा थे कि ज्यादा जो 16 ही एडमिशन ले सकेंगा ठीक है तो खाली 30,000 रुपये फीस आपने भरवी है साल भरनी ये भी बेवकत में भरवी है 15,000 करीब में अगर तुम 12वीं में हो तो ग्रुप वन आपने सेलेक्ट करू है ग्रुप टू में जो है फिजिक्स ने मैथमेटिक्स फिजिक्स मैथमेटिक्स यदि करी सको पर ग्रुप टू में है जो ब्रांचे ही अलग मिलेगा जैसे ग्रुप वन में तुम्हें मैं जो ब्रांचे उतारी ये अलावा बीजी ब्रांचे मिली सकी पर ग्रुप टू में ब्रांचेस थोड़ी अलग मिलेगा एन बल्ले कैंडिडेट लॉग इन जो है इनमें इन्फॉर्मेशन बुलेटिन रहती इनमें पेज नंबर 10 में जाए तुम देखी सको कि कई ब्रांच क्या सोरा बल्ले एलिजिबल है ठीक है इनपुट है ग्रुप थ्री जिनमें केमिस्ट्री हुई जो इनपुट है अलग कई सब्जेक्ट हुए तो भी इंजीनियरिंग कर सके आदमी ग्रुप फोर केवल फिजिक्स हो तो भी आदमी फिजिक्स और केमिस्ट्री हो तो इंजीनियरिंग कर सके ग्रुप फाइव एग्रीकल्चर हो तो भी इंजीनियरिंग कर सके पर इनमें अलग अलग इंजीनियरिंग मिलेगा जैसे एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या अलग अलग सब्जेक्ट थी आज हमारे कॉलेज में इंजीनियरिंग में सब्जेक्ट नहीं मिलेंगे ठीक है एनपुट है ग्रुप सिक्स ओपन कई भी हो तुम्हारे आर्ट्स हो कई भी हो तब आराम थे कि हमें भरी सको इंजीनियरिंग कर सको पर इनमें इंजीनियरिंग जो है अलग अलग मिलेगा एन बल्ले तुम्हें उन इन्फॉर्मेशन बुलेटिन देख भी पड़ेगा ठीक है एनपुट है आई खरी तुम्हें अपलोड करू है 10वीं मार्कशीट जो तुम्हें मैं बता रही थी स्टार्टिंग में 200 के भी थी कम हुई जो है 10वीं 12वीं इनकम डोमिसाइल मूल निवासी एनपुट है हूँ कर देव तुम्हारे सेव करो बाद हूँ करू है आई खरी पूछेगा कॉलेज चॉइस देखो आई पूछी रहो कॉलेज चॉइस कई कॉलेज चॉइस भरवी है तो जे वागड़ ना जो लोग की विशेष एक आग्रह है कि आप वागड़ नी कॉलेज भरे एंड में हूँ करू है सबसे पहले कॉलेज ड्रॉप डाउन लिस्ट में जाऊ है ड्रॉप डाउन लिस्ट में जो होगा कहीं कहीं होदू पड़ेगा यू माते लकील हुए यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी आप तब सेलेक्ट करू है सेलेक्ट करवा बाद आखिर ब्रांच पूछेगा कई ब्रांच ले भी है जैसे हमारा चार ब्रांच है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल ने कंप्यूटर तो हर ब्रांच में सबसे की पहली ब्रांच कई ले भी है जैसे कि ने भरी सिविल तो तमन सिविल ले भी है तो देखो आई नाम लगे अभी क्यों यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी बांसवाड़ा कई ब्रांच भरी है सिविल ब्रांच कोड हुआ 105 तो मैं ऐड कर दी थी एंड बुट नेक्स्ट में समझ करी मुझे मैकेनिकल जो है तो मैकेनिकल ली थी एमएम तुम्हें जितनी चाहो तुम्हें कंप्यूटर ले सको इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल तुम्हें जितनी भी ऑप्शन भरना चाहो भर सको जैसे हमें जैसे तुम्हारे ने चार चीजें तो पहले के ले भी है तो पहले सिविल ले भी तो सिविल बस इलेक्ट्रिकल ले भी तो इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल ले भी तो मैकेनिकल सॉरी कंप्यूटर ले भी तो कंप्यूटर एमने एम तुम्हें चार चार वरीयता अनुसार भरी सको बस भर दी दू इनपुट है जैसे तुम भरोगा आखिरी लकेलो आवेगा लॉक ऑप्शन और सेव चॉइस लॉक चॉइस सेव चॉइस तुम लॉक चॉइस में क्लिक कर दो हमारा कॉलेज नो नाम सेलेक्ट करू है तो ब्रांचे चार ब्रांचे सेलेक्ट करी है हमारा कॉलेज नो नाम सेलेक्ट करें चार ब्रांचे सेलेक्ट करू है लॉक चॉइस माते करू है बस तमा मोबाइल नंबर जे रजिस्ट्रेशन में मोबाइल नंबर नाखी तू ए मोबाइल नंबर माते ओटीपी आएगा ये ओटीपी आए नाखू है वैलिडेट करू है एंड वैलिडेट करता हूँ तुम्हारा हित तो फॉर्म भरे जाएगा आ रीत नु प्रोसेस खत्म थी गयू तुम्हारा हित तो फॉर्म आई खरी भरे जाएगा भरवान तमें प्रिंट ले लीजिए तुम्हारा सेव ले जाएगा एट द टाइम ऑफ रिपोर्टिंग जब आप रिपोर्टिंग करेंगे तबरा डॉक्यूमेंट अपन जुएगा ठीक है सो धन्यवाद तुम्हारे कई भी हेल्प जो है कई भी काम हो तुम बांसवाड़ में आगो आई खरी इंजीनियरिंग कॉलेज है ये खरी आवो हमें आई खरी सब स्टाफ बैठो है आराम से कि तुम रजिस्ट्रेशन करा भी सको और एक फीस भी है जो स्टेट गवर्नमेंट ले रही है 295 295 रुपया प्लस 10 रुपया ट्रांजेक्शन का चार्जेस प्लस 1.86 रुपीज जीएसटी
एम करीन 306 रुपया प्लस 80 पैसा एम आई पाई नो कई ट्रांजेक्शन है यूपीआई थी कि थोड़ा कम होगा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे थी सके एटलू फी से तुम चाहो तो ऑनलाइन करी सको एम गुटे आजे फी से स्टेट गवर्नमेंट कन जागा जे रीप्रोसेस कराई रही एने कन जागा सी जी जे है एने कन जागा एम गुटे तुम काउंसलिंग में जे नंबर आवेगा ये नंबर तुम्हारा आवेगा 19 सितंबर ठीक है 19 सितंबर मतलब अभी अगस्त साल जो तो अगला महीना ने 19 तारीख है तो रिजल्ट आएगा आपड़े वागड़ वाले लोगों बल्ले जब भी यहाँ खरी राजस्थान न लोगे वागड़ राजस्थान न लोगों बल्ले 19 तारीख आपको रिजल्ट आएगा कि कई कई ब्रांच मिली हती मिली हती चीज अलर्ट थी एक नहीं सारी चीजें तो आन हित तो प्रोसेस में तो आन भर हुए एन बुटे कहने कहने कोई डाउट भी हो कहीं पूछू हो तो तुम डायरेक्ट मन कॉल कर सको और नंबर है 9887237856 नाम है हिमांशु स्वर्णकार ठीक है तो खूब खूब धन्यवाद